गाइस बाबा की वीडियो का पार्ट 3 है, ये देखना कितना मजा आएगा भाई इस वीडियो में। बाबा ने भाई बाबा अभी तक ठीक नहीं हुआ भाई। इसका 2 पार्ट मैंने बना दिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो आप मेरे यहाँ पे इस वीडियो के नीचे एक लिंक होगा, आप जाकर उस वीडियो को वॉच कर सकते हो। देखना भाई साहब अभी क्या करेगा बाबा, लेकिन भाई खड़ी बाबा को नहीं रोक पाएगा भाई। देखना है सारा सतसवा चूतिया ऐसे को बाप का बांध कर रखा है भाई, बाबा के लिए कुछ भी असंभव नहीं है। एक बार तो भाई दादा काय खोल दे सारे ने के ढाई ढाई उड़ी दादा हमारे बंटी बबली लेके गए रे नाने हमको प्यार अगर आप अभी तक हमारे चैनल को ने बाने कमई पड़ी है मेरे कचुआ भाई दी चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो में कहां चला गया मर्दे तुम्हें कत्ती बंटी बबली ला रहे हैं तो तू ऊपर कहां कुछ नहीं पियाई भाई। और भाई न्यू ईयर का वीडियो बेस पे आने वाला है, आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, ठीक है। आप कहां गए हो दादा, यहां कहां मर्दे तू लटका हो जहां होते तहां लटकत होगा उधर यहां क्या करत हो मर्दे, कहां चला गयो मर्दे तू अब से नीचे जा, कहां चला गयो मर्दे ऐसा दादा ना रहा तब भी बेकार है मर्दे सामी, हम कचाए गए तुमसे मर्दे सामी। उठो ये क्या हो गया, अब सी कहाँ चला गई हमार दादा, तो हमें कचुआ दी वाह मर्दे तू वह का कर कहाँ चला गयो मर्दे सामी, तो हमें तो कचुआ दियो। अब सी तुम्हारा झंझट खत्म, अब सी बहुत ठीक है तुहार दादा, अब से हम तुहार खेले खत्म कर दिए। अब रुक जाओ आई खत्म वह जाके ऊपर आप खासे हो कचुआ दियो मर्दे तू हमें